जानवरों के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, एक चीनी नवजात हिरन का बच्चा इतना छोटा होता है कि हम उसे अपनी हथेली में पकड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, पूरी दुनिया में सूअर की 16 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से लगभग आधे से ज़्यादा सूअर चीन में किसानों द्वारा पाले जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, एक बड़े हाथी के दांत का वजन लगभग 4.8 केजी होता है। फैक्ट नंबर 4, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया भर में चाहे किसी भी नस्ल के बंदर हो, वह हमेशा केला इंसानों की तरह छील कर ही खाते हैं। फैक्ट नंबर 5, कुत्तों की नज़र इंसानों की नज़र से लगभग 5 गुना तेज होती है और इसके अलावा कुत्तों की सुनने की क्षमता मनुष्य से 9 गुना तेज होती है। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।